प्रेज द लॉर्ड। प्रभु का धन्यवाद हो आज के दिन के लिए। फायर ऑफ गॉड यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूँ, खैर मकदम करता हूँ। आई वेलकम ऑल ऑफ यू ऑन माई यूट्यूब चैनल फायर ऑफ गॉड। आइए देखते हैं परमेश्वर का वचन क्या कहता है। तो हम पढ़ने के लिए निकाल रहे हैं परमेश्वर के वचन से नीति वचन, उसका 1 अध्याय और उसकी 24 और 25 आयत। Proverbs chapter 1 verse 24 and 25। और यहाँ परमेश्वर का वचन कहता है, मैंने तो पुकारा परंतु तुमने इनकार किया, और मैंने हाथ फैलाया परंतु किसी ने ध्यान नहीं दिया, वरन तुमने मेरी सारी सम्मति को अनसुनी किया और मेरी ताड़ना का मूल्य ना जाना। और इंग्लिश में इस प्रकार से लिखा है, बिकॉज आई कॉल्ड एंड यू रिफ्यूज, आई स्ट्रेच आउट माई हैंड एंड नो वन हैज़ पेड अटेंशन, एंड यू ट्रीटेड ऑल माई काउंसिल एज नथिंग एंड वुड नॉट एक्सेप्ट माई रिप्रिमेंड। अजीज़ व परमेश्वर का वचन आज के दिन मुझसे और आपसे ख़ास तौर से ये कह रहा है कि मैंने तो तुम्हें पुकारा, मैंने तो तुम्हें आवाज़ दी, मैंने तो तुमसे बात करना चाहा, परंतु तुमने मेरी बात का जवाब नहीं दिया। तुमने मेरी बात को अनसुनी करके उसका उत्तर नहीं दिया, कोई जवाब नहीं दिया। ये परमेश्वर का वचन आज मुझसे और आपसे कह रहा है कि तुमने इनकार किया। मैंने कई मर्तबा तुमसे बात करनी तो चाही, मैंने कई दफ़ा तुम्हारे साथ समय बिताना तो चाहा, परंतु तुमने मेरा इनकार किया, मेरी बातों को निगलेक्ट किया, इग्नोर किया। परमेश्वर का वचन कह रहा है, मैंने अपना हाथ फैलाया परंतु तुमने अनदेखा कर दिया। अजीज़ों, ऐसा कई बार होता है जब परमेश्वर मुझसे और आपसे बात करना चाहते हैं। ऐसा कई बार होता है जब परमेश्वर का वचन मुझे और आपको कचोड़ता है, मुझे और आपको विवश करता है कि हम परमेश्वर से बातें करें, लेकिन हम कहीं ना कहीं बाकी कामों के बजाय, बाकी कामों के पीछे, बाकी कामों को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दे करके हम परमेश्वर के वचन को इग्नोर कर देते हैं। अजीज़ों, ऐसा ना करें। गॉड इज़ रेडी टू टॉक टू अस। परमेश्वर तैयार है मुझसे और आपसे बातें करने के लिए, बल्कि उसका वचन कह रहा है, मैंने पुकारा है, कई बार पुकारा। हो सकता है कई बार उसने आपसे बातें करी हों, किसी व्यक्ति के द्वारा, किसी कलीसिया के मेंबर के द्वारा, या किसी बच्चे के द्वारा। कोई ऐसी बात हुई है जिसने आपके मन को प्रभु की ओर फेरा हो। बेशक 2 मिनट के लिए, बेशक 5 मिनट के लिए आपको सोचने के लिए मजबूर किया हो कि काश मैं खुदावंद के साथ बैठता, उसकी आराधना करता, काश मैं परमेश्वर के साथ बैठता, उसकी उपस्थिति में और उसकी प्रेजेंस को मैं एंजॉय करता, परमेश्वर के साथ बातें करता। कितनी मनोहर बात, कितनी अच्छी बात होती जब मैं खुदावंद की हुजूरी में बैठता। लेकिन हमने उन बातों को अनसुना किया। खुदावंद ने अपना हाथ फैलाया, हमने उसकी आवाज़ नहीं सुनी। परमेश्वर का वचन एक जगह और मुझसे और आपसे इसी विषय में बात करता है, और वो है यशाया नबी की पुस्तक, उसका 65 अध्याय और उसकी 11 और 12 आयत के अंदर यूँ कहता है, परंतु तुम जो यहोवा को त्याग देते और मेरे पवित्र पर्वत को भूल जाते हो, जो भाग्य देवता के लिए मेज़ पर भोजन की वस्तुएं सजाए और भावी देवी के लिए मसाला मिला हुआ दाक मधु भर देते हो, मैं तुम्हें गिन गिन कर तलवार का कौर बनाऊंगा और तुम सब घात होने के लिए झुकोगे, क्योंकि जब मैंने तुम्हें बुलाया तुमने उत्तर ना दिया, जब मैं बोला तब तुमने मेरी ना सुनी, वरन जो मुझे बुरा लगता है वही तुमने नित्य किया, और जिससे मैं अप्रसन्न होता हूँ उसी को तुमने अपनाया। यस, दिस इज़ ट्रू। ये सच है कि खुदावंद ने जिन बातों के लिए मुझे और आपको मना किया, अदबदा कर हमने और आपने वही काम किए। जिस बात के लिए परमेश्वर का वचन यहाँ पर कह रहा है कि जिन बातों के लिए मैंने तुम्हें बुलाया, जिन बातों को समझाने के लिए मैंने चाहा कि तुम मेरे करीब आए, तुम उतना ही मुझसे दूर चले गए। अजीज़ों, आपको याद होगा बाइबल में एक शख्स का जिक्र है
सैमुअल का और एली का, जो कि खुदावंद के हैकल में एक बड़े पद पर, एक बिशप रैंक, अगर आज के ज़माने को कह दिया जाए तो बिशप रैंक के बराबर था, खुदावंद के हैकल में रहता था। सैमुअल छोटा बच्चा था। एक रात आई जब सैमुअल खुदावंद के हैकल में सो रहा था और एली अपने कमरे में था। परमेश्वर की आवाज़ आई, सैमुअल सैमुअल। 3 बार परमेश्वर ने जवाब दिया और बुलाया सैमुअल को। सैमुअल जो छोटा बालक था, उसने उसकी आवाज़ सुनी और वो दिन उसके जीवन के में सबसे महत्वपूर्ण दिन था, सबसे इम्पॉर्टेंट डे था। और उस दिन के बाद से सैमुअल की ज़िंदगी बदल गई। जी हाँ, आपकी भी ज़िंदगी खुदावंद बदलना चाहता है। आप उसकी आवाज़ सुनिए तो, उसकी आवाज़ को पहचानिए तो, उसकी ओर अपनी नज़रें करिए तो, एक बार अपने परमेश्वर के साथ बैठ करके कुछ पल के लिए उसके साथ अपना समय बिताएं। उसको बताएं कि आप उसके बारे में क्या सोचते हैं। आप उसे बताएं कि आप अपने परमेश्वर से कितना प्रेम रखते हैं। और अजीज़ों, फिर परमेश्वर आपसे बताएगा कि वो आपके बारे में क्या सोचता है। परमेश्वर बताएगा कि आपके बारे में उसके पास क्या प्लान्स हैं। और बाइबल ऐसा बताती है कि जो योजनाएं, जो प्लान्स उसने आपके विषय में बनाए हैं, वो हानि की नहीं परंतु लाभ की हैं। गॉड वॉन्ट्स टू टॉक टू यू। गॉड वॉन्ट्स टू टॉक टू यू टुडे। परमेश्वर आपसे बात करना चाहते हैं। परमेश्वर आपसे बातचीत करना चाहते हैं। गॉड वॉन्ट्स टू बी विद यू। परमेश्वर आपके साथ रहना चाहता है। परमेश्वर की आवाज़ को सुनिए। परमेश्वर की आवाज़ की ओर अपने कान को लगाइए, जैसे छोटे बच्चे सैमुअल ने किया। और वो काम बिल्कुल मत कीजिए जो परमेश्वर ने मना किए हैं। परमेश्वर का वचन साफ कहता है 12वीं आयत के अंदर, यशायाह 65 उसके 12वीं आयत के अंदर परमेश्वर का वचन साफ कहता है, क्योंकि जब मैंने तुम्हें बुलाया तुमने उत्तर ना दिया, तुमने जवाब ना दिया। जब मैंने बोला तब तुमने मेरी ना सुनी, वरन जो मुझे बुरा लगता है वही तुमने किया। एक पिता को जो बात बुरी लगती है, सही बात है कि बेटा उसे ना करे। अपने घर में भी आपके पापा, आपकी मम्मी यदि आपसे किसी बात को मना करते हैं, यदि आप अदबदा कर उस काम को करते हैं जो आपके माता पिता ने आपको मना किया हो, अल्टीमेटली आप अंत में उसमें फंस जाते हैं। अल्टीमेटली आप अंत में ट्रबल में आ जाते हैं, परेशानी में आ जाते हैं, और आखिर में माँ बाप ही उस कठिन घड़ी से, उस मुश्किल घड़ी से आपको निकाल कर बाहर करते हैं। वैसे ही हमारा परमेश्वर है। परमेश्वर का वचन आपको पुकार रहा है। परमेश्वर की बुद्धि आपको पुकार रही है और कह रही है कि यदि तुम परमेश्वर के वचन को सुनोगे और उसको मानोगे और ध्यान लगा करके उसकी ओर देखोगे, उसके हाथों की ओर देखोगे, तो गॉड विल गोइंग टू ब्लेस यू। आज मैं चाहता हूँ परमेश्वर आपको सारी बातों में आशीष दे और आपको बढ़ाए। यदि आपको परमेश्वर के वचन ने आज ब्लेस किया है, आपको छुआ है, तो इस आशीष को अपने दोस्तों के साथ, और जो लोग आपसे प्रेम रखते हैं और आप जिनसे प्रेम रखते हैं उनके साथ बांटें। हो सकता है परमेश्वर का वचन उनको भी छुए, उनके जीवन में भी काम करें और उनके द्वारा आप आशीषित हो। हालेलुया। आप सभी को जय मसीह की। प्रेज द लॉर्ड।